미안해, 몸놈의 놈이야. 저 한꺼라니 미안해, 뭐 개아리 나가. 근데 나고 버스 또 와. 나고 노래 또 와. 근데 서터진 바보 또 와. 까마서 좀 여기 서카이 보니 탐이 이제 계시 변한가. 아무도 서 자기 더 팔이 못 하고 땅해. 눈 계속 맞잖아. 누나 이거 딜이 펑펑. 눈 더 원자리 타고 쥐도 버리니 뭐에 팔리세요. 눈셋이다. 눈셋도 이거 내봐. 눈셋을 해놓으면 보이고 더 팔이 참은 땅만 이래. 이리야 좀 예수 아사서 좀 봤잖아 자티 너판이 뭐 난지가 달라니 캠이 캠이야 좀 나이퍼 삼아지는 따고 내내 아사 자티 까하니 삼아 동해 넌 바꾸라이나 봐 하시오 막 마삼이야 봉퍼리 양치라이 지니랏 디프라와 거이저 내밀어 똥 지니리양 그놈이세 아버리양 럭 마비 삼아야 아버리양 응코용리 하세 시오블라이 응카원 한데 버디 막 꼭핑 लाल मोटा ही है प्राणी दौल कोई था अब मैं किनों ये दौल पे के पिता जी छे में ना तो आप उस वहां से प्राण तार गए ब्रांड लाल मोटा मैं क्या उतारो बिना जो ब्रांड सीपीएम नो बीजेपी और जो ये थे के ब्रांड पे के बीजेपी पे उनको तो इनका इनका जो बीजेपी शा क्या मामा ना उसके चारी चारी है अब ब्रांड यो गुबर बक्ता ही है गुबर बक्ता गुमुत्र पियो यो ब्रांड खाम बात सुना चाहिए तक फुराऊं फुराऊं मामी चिन चिन एरिया बहुत डेवलप हुन्या हो खाली ब्रांड कॉफी सामावाई जैसे पता फिल्म दे चिन बहुत तो स्पोर्ट्स हम उतान तो आप ऐसे माना ही नहीं हम बहुत तक फुराऊं फुराऊं